कैसे लिखूं? मैं आ गई आपके नगरी में। अच्छा। जी मैं अकेला हूँ, विकलांग हूँ। ओह! अच्छा। ऐसे अकेला तो लोग नहीं रहता है, कोई ना कोई तो रहते ही है। कोई एक मेंबर, 2 मेंबर तो रहते ही हैं। लग रहा है दीदी सो गई हैं, आई नहीं हैं 225 करने के लिए अभी तक।